माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैंने कितने दिनों से कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी, मेरे पेपर हो रहे थे इसलिए मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की। मेरे पेपर हो रहे थे इसलिए मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की। मैं पेपरों में पास हो गई हूँ। अब आज हम आपसे स्नैक्स की वीडियो शेयर कर रहे हैं। ये मेरे बाबा मेरे लिए लेके आए थे। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। ऑयल को पहले गर्म कर लें। अस्सलाम, कैसे हैं आप सब। चेक करना है, ये बिल्कुल गर्म होगा ऑयल तो फिर ये फ़ौरन से बन जाएंगे। ठीक है, ये आपको किसी भी स्टोर से, ग्रोसरी स्टोर से ना मिल जाएंगे। लेकिन ये देखिए अभी हमारा ऑयल जो है ना ठीक से गर्म नहीं। इसके अंदर रख के डाल। चलो हाँ जी, ये देखिए ऑयल हमारा गर्म है ना, तो ये फ़ौरन से हो जाएंगे। ये देखिए हल्का करो। आज बारिश भी हुई है तो हमने सोचा कि आज आ जाएं। और आप सब ठीक हैं। ये देखें जी, एक सेकंड में ये देखें जी हमारे स्नैक्स हो गए हैं रेडी। अगर आपने चटपटे खाने हैं तो फिर आप ये ऊपर चाट मसाला डाल सकते हैं। ये लीजिए, ठीक है। और फिर इसको अब हम मिक्स कर लेते हैं। ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज, बाय बाय।